ਬਦਨਾ ਜੀ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਅਕਸਰ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੇ ਕੋਈ ਮਿਲਦੇ ਆ ਤਾਂ ਉਥੇ ਹੁੰਦੀ ਆ ਕਿ ਜੀ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੋਰਸ ਜਿਹਦੇ ਚ ਫੀਸ ਵੀ ਘੱਟ ਹੋਵੇ ਬੈਂਡ ਦੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਵੀ ਘੱਟ ਹੋਵੇ ਤੇ ਰੈਜ਼ਿਡੈਂਸੀ ਦਾ ਪਾਥਵੇ ਵੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਫਿਰ ਦਿਮਾਗ ਚ ਇੱਕੇ ਚੀਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਕਿ ਯਾਰ ਕੋਈ ਟ੍ਰੇਡ ਕੋਰਸ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਚੱਲ ਜੋ बीते दिन ट्रेड कोर्स की एक वीडियो भी पाई थी काफ़ी मेरे ख्याल वायरल भी हो हुई है तो, तो जानना चाहूँगा हम क्रेडिट इम्प्लॉयर वर्क विजे वाले जी ट्रेडिंग कोर्स पास जाना चाहते हूँगे हाँ जी बहुत इंटरेस्ट आ रहा है और हमारे पास बहुत क्लाइंट्स मिल रहे हैं देखने के लिए कि कैसे पाथवे में आएँ कुछ कोर्सेस जो अभी रिसेंटली ग्रीन लिस्ट में एड हुए जैसे कि पैनल बीट वेल्ड तो काफ़ी लोग सोचते हैं कि हम उस पाथवे पर रेजिडेंस लें तो क्या करें सो डेफिनेटली ऑप्शन हैं Uh, कुछ जो लोग ऑलरेडी क्वालिफाइड हैं जो जो ऑलरेडी वेल्डर या पैनल बीटर या इस किसी भी ट्रेड में काम कर रहे हैं एक ऑप्शन तो उनके लिए है बहुत ज़रूरी है कि वो एलिजिबिलिटी सही असेसमेंट कराएं कि uh, क्या वो ग्रीन लिस्ट की रिक्वायरमेंट मीट कर करते हैं क्या सैलरी रेन्यूम्रेशन मीट करते हैं क्योंकि डेफिनेटली सैलरी रिक्वायरमेंट थोड़ी हाई है uh, और दूसरा उन लोगों के लिए जो किसी और रोल में काम कर रहे हैं या वो ओपन वर्क वीज़ा पे हैं या वो चाहते हैं इस यू नो इस ऑक्यूपेशन में आना तो डेफिनेटली उनके लिए भी ऑप्शन है बिकॉज वेल्डिंग के कोर्सेज़ हैं जो आप ऑन उन, शोर कर सकते हैं चाहे वो स्टूडेंट वीज़ा पे चेंज करके करें या वो अगर आप जॉब में काम कर रहे हैं तो आप वी लगा के करें या वर्क आप वर्क या फिर वर्क की रिक्वायरमेंट है तो आप वैसे ही करें ये, ये शॉर्ट कोर्सेज़ रहते हैं आ, लेवल थ्री और लेवल फोर के चार से छः महीने से आठ महीने डिपेंडिंग अपॉन कितना स्किल सेट है तो काफ़ी क्लाइंट्स हमारे को इसके लिए भी अप्रोच कर रहे हैं और डेफिनेटली ऑप्शन है आइज़ के रिक्वायरमेंट में बोलूँ तो 5.5 पॉइंट फाइव मिनिमम रिक्वायरमेंट है और फीस uh, तो कंफर्म नहीं कर पाऊंगी लेकिन हाँ डेफिनेटली नॉर्मल मास्टर्स या बैचलर्स से काफ़ी uh, कम फीस रहती है क्योंकि ये शॉर्टर प्रोग्राम है शॉर्टर ड्यूरेशन के प्रोग्राम्स हैं जी ਸੋ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਟ੍ਰੇਡ ਕੋਰਸ ਬਾਰੇ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਣੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਬੰਨਾ رائے ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸੋ ਬੰਨਾ ਜੀ ਸਮਾਂ ਹੋਰ ਜਾਸਨੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਤੇ ਜੇਕਰ ਸਾਡੇ ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਮੈਂਟਸ ਹੋਰ ਆਂਦੇ ਆ ਕੋਈ ਕੁਐਸਚਨ ਆਂਦੇ ਆ ਤਾਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਅਗਲਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆਪਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਵਿਚਾਰ ਚਰਚਾ ਆਪਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਾਂਗੇ ਤੁਸੀਂ ਸਟੂਡੀਓ ਆਏ ਸਾਨੂੰ ਸਮਾਂ ਦਿੱਤਾ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਸੋ ਸ੍ਰੀ ਕਾਜਾ ਥੈਂਕ ਯੂ ਬਦਨਾ ਜੀ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਅਕਸਰ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੇ ਕੋਈ ਮਿਲਦੇ ਆ ਤਾਂ ਉਥੇ ਹੁੰਦੀ ਆ ਕਿ ਜੀ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੋਰਸ ਜਿਹਦੇ ਚ ਫੀਸ ਵੀ ਘੱਟ ਹੋਵੇ ਬੈਂਡ ਦੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਵੀ ਘੱਟ ਹੋਵੇ ਤੇ ਰੈਜ਼ਿਡੈਂਸੀ ਦਾ ਪਾਥਵੇ ਵੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਫਿਰ ਦਿਮਾਗ ਚ ਇੱਕੇ ਚੀਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਕਿ ਯਾਰ ਕੋਈ ਟ੍ਰੇਡ ਕੋਰਸ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਚੱਲ ਜੋ बीते दिन ट्रेड कोर्स की एक वीडियो भी पाई थी काफ़ी मेरे ख्याल वायरल भी हो हुई है तो, तो जानना चाहूँगा हम क्रेडिट इम्प्लॉयर वर्क विजे वाले जी ट्रेडिंग कोर्स पास जाना चाहते हो कहोंगे हाँ जी बहुत इंटरेस्ट आ रहा है और हमारे पास बहुत क्लाइंट्स मिल रहे हैं देखने के लिए कि कैसे पाथवे में आएँ कुछ कोर्सिज जो अभी रिसेंटली ग्रीन लिस्ट में एड हुए जैसे कि पैनल बीट वेल्ड तो काफ़ी लोग सोचते हैं कि हम उस पाथवे पर रेजिडेंस लें तो क्या करें सो डेफिनेटली ऑप्शन हैं Uh, कुछ जो लोग ऑलरेडी क्वालिफाइड हैं जो जो ऑलरेडी वेल्डर या पैनल बीटर या इस किसी भी ट्रेड में काम कर रहे हैं एक ऑप्शन तो उनके लिए है बहुत ज़रूरी है कि वो एलिजिबिलिटी सही असेसमेंट कराएं कि uh, क्या वो ग्रीन लिस्ट की रिक्वायरमेंट मीट कर करते हैं क्या सैलरी रेन्यूम्रेशन मीट करते हैं क्योंकि डेफिनेटली सैलरी रिक्वायरमेंट थोड़ी हाई है uh, और दूसरा उन लोगों के लिए जो किसी और रोल में काम कर रहे हैं या वो ओपन वर्क वीज़ा पे हैं या वो चाहते हैं इस यू नो इस ऑक्यूपेशन में आना तो डेफिनेटली उनके लिए भी ऑप्शन है बिकॉज वेल्डिंग के कोर्सेज़ हैं जो आप ऑन on, शोर कर सकते हैं चाहे वो स्टूडेंट वीज़ा पे चेंज करके करें या वो अगर आप जॉब में काम कर रहे हैं तो आप वी लगा के करें या आप वर्क या फिर वर्क की रिक्वायरमेंट है तो आप वैसे ही करें ये शॉर्ट कोर्सेज़ रहते हैं आ, लेवल थ्री और लेवल फोर के चार से छः महीने से आठ महीने डिपेंडिंग अपॉन कितना स्किल सेट है तो काफ़ी क्लाइंट्स हमारे को इसके लिए भी अप्रोच कर रहे हैं और डेफिनेटली ऑप्शन है आइल्स के रिक्वायरमेंट में बोलो तो 5.5 पॉइंट मिनिमम रिक्वायरमेंट है और फीस uh, तो कंफर्म नहीं कर पाऊंगी लेकिन हाँ डेफिनेटली नॉर्मल मास्टर्स या बैचलर्स से काफ़ी uh, कम फीस रहती है क्योंकि ये शॉर्टर प्रोग्राम है शॉर्टर ड्यूरेशन के प्रोग्राम्स हैं जी ਸੋ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਟ੍ਰੇਡ ਕੋਰਸ ਬਾਰੇ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਣੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਬੰਨਾ ਰਾਏ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸੋ ਬੰਨਾ ਜੀ ਸਮਾਂ ਹੋਰ ਜਾਸਨੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਤੇ ਜੇਕਰ ਸਾਡੇ ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਮੈਂਟਸ ਹੋਰ ਆਂਦੇ ਆ ਕੋਈ ਕੁਐਸਚਨ ਆਂਦੇ ਆ ਤਾਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਅਗਲਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆਪਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਵਿਚਾਰ ਚਰਚਾ ਆਪਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਾਂਗੇ ਤੁਸੀਂ ਸਟੂਡੀਓ ਆਏ ਸਾਨੂੰ ਸਮਾਂ ਦਿੱਤਾ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਸੋ ਸ੍ਰੀ ਕਾਜਾ ਥੈਂਕ ਯੂ ਬਦਨਾ ਜੀ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਅਕਸਰ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੇ ਕੋਈ ਮਿਲਦੇ ਆ ਤਾਂ ਉਥੇ ਹੁੰਦੀ ਆ ਕਿ ਜੀ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੋਰਸ ਜਿਹਦੇ ਚ ਫੀਸ ਵੀ ਘੱਟ ਹੋਵੇ ਬੈਂਡ ਦੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਵੀ ਘੱਟ ਹੋਵੇ ਤੇ ਰੈਜ਼ਿਡੈਂਸੀ ਦਾ ਪਾਥਵੇ ਵੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਫਿਰ ਦਿਮਾਗ ਚ ਇੱਕੇ ਚੀਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਕਿ ਯਾਰ ਕੋਈ ਟ੍ਰੇਡ ਕੋਰਸ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਚੱਲ ਜੋ बीते दिन तो ट्रेड कोर्स की एक वीडियो भी पाई थी काफ़ी मेरे ख्याल वायरल भी हो हुई है तो, तो जानना चाहूँगा हम क्रेडिट इम्प्लॉयर वर्क विजे वाले जी ट्रेडिंग कोर्स पास जाना चाहते हो कहोंगे हाँ जी बहुत इंटरेस्ट आ रहा है और हमारे पास बहुत क्लाइंट्स मिल रहे हैं देखने के लिए कि कैसे पाथवे में आएँ कुछ कोर्सेस जो अभी रिसेंटली ग्रीन लिस्ट में एड हुए जैसे कि पैनल बीट वेल्ड तो काफ़ी लोग सोचते हैं कि हम उस पाथवे पर रेजिडेंस लें तो क्या करें सो डेफिनेटली ऑप्शन हैं Uh, कुछ जो लोग ऑलरेडी क्वालिफाइड हैं जो जो ऑलरेडी वेल्डर या पैनल बीटर या इस किसी भी ट्रेड में काम कर रहे हैं एक ऑप्शन तो उनके लिए है बहुत ज़रूरी है कि वो एलिजिबिलिटी सही असेसमेंट कराएं कि uh, क्या वो ग्रीन लिस्ट की रिक्वायरमेंट मीट कर करते हैं क्या सैलरी रेन्यूम्रेशन मीट करते हैं क्योंकि डेफिनेटली सैलरी रिक्वायरमेंट थोड़ी हाई है uh, और दूसरा उन लोगों के लिए जो किसी और रोल में काम कर रहे हैं या वो ओपन वर्क वीज़ा पे हैं या वो चाहते हैं इस यू uh, नो you know, इस ऑक्यूपेशन में आना तो so डेफिनेटली उनके लिए भी ऑप्शन है बिकॉज वेल्डिंग के कोर्सेज़ हैं जो आप ऑन on, शोर कर सकते हैं uh, चाहे वो स्टूडेंट वीज़ा पे चेंज करके करें या वो अगर आप जॉब में काम कर रहे हैं तो आप वी लगा के करें या याक या फिर वर्क की रिक्वायरमेंट है तो आप वैसे ही करें ये शॉर्ट कोर्सेज़ रहते हैं लेवल uh, थ्री और लेवल फोर के चार से छः महीने से आठ महीने डिपेंडिंग अपॉन कितना स्किल सेट है तो काफ़ी क्लाइंट्स हमारे को इसके लिए भी अप्रोच कर रहे हैं और डेफिनेटली ऑप्शन है आइल्स के रिक्वायरमेंट में बोलो तो 5.5 पॉइंट मिनिमम रिक्वायरमेंट है और फीस uh, तो कंफर्म नहीं कर पाऊँगी लेकिन हाँ डेफिनेटली नॉर्मल मास्टर्स या बैचलर्स से काफ़ी uh, कम फीस रहती है क्योंकि ये शॉर्टर प्रोग्राम है शॉर्टर ड्यूरेशन के प्रोग्राम्स हैं जी ਸੋ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਟ੍ਰੇਡ ਕੋਰਸ ਬਾਰੇ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਣੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਬੰਨਾ رائے ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸੋ ਬੰਨਾ ਜੀ ਸਮਾਂ ਹੋਰ ਜਾਸਨੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਤੇ ਜੇਕਰ ਸਾਡੇ ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਮੈਂਟਸ ਹੋਰ ਆਂਦੇ ਆ ਕੋਈ ਕੁਐਸਚਨ ਆਂਦੇ ਆ ਤਾਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਅਗਲਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆਪਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਵਿਚਾਰ ਚਰਚਾ ਆਪਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਾਂਗੇ ਤੁਸੀਂ ਸਟੂਡੀਓ ਆਏ ਸਾਨੂੰ ਸਮਾਂ ਦਿੱਤਾ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਸੋ ਸ੍ਰੀ ਕਾਜਾ ਥੈਂਕ ਯੂ ਬਦਨਾ ਜੀ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਅਕਸਰ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੇ ਕੋਈ ਮਿਲਦੇ ਆ ਤਾਂ ਉਥੇ ਹੁੰਦੀ ਆ ਕਿ ਜੀ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੋਰਸ ਜਿਹਦੇ ਚ ਫੀਸ ਵੀ ਘੱਟ ਹੋਵੇ ਬੈਂਡ ਦੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਵੀ ਘੱਟ ਹੋਵੇ ਤੇ ਰੈਜ਼ਿਡੈਂਸੀ ਦਾ ਪਾਥਵੇ ਵੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਫਿਰ ਦਿਮਾਗ ਚ ਇੱਕੇ ਚੀਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਕਿ ਯਾਰ ਕੋਈ ਟ੍ਰੇਡ ਕੋਰਸ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਚੱਲ ਜੋ बीते दिन तो ट्रेड कोर्स की एक वीडियो भी पाई थी काफ़ी मेरे ख्याल वायरल भी हो हुई है तो, तो जानना चाहूँगा हम क्रेडिट इम्प्लॉय वर्क विजे वाले जी ट्रेडिंग कोर्स पास जाना चाहते हूँगे हाँ जी बहुत इंटरेस्ट आ रहा है और हमारे पास बहुत क्लाइंट्स मिल रहे हैं देखने के लिए कि कैसे पाथवे में आएँ कुछ कोर्सेस जो अभी रिसेंटली ग्रीन लिस्ट में एड हुए जैसे कि पैनल बीट वेल्ड तो काफ़ी लोग सोचते हैं कि हम उस पाथवे पर रेजिडेंस लें तो क्या करें सो डेफिनेटली ऑप्शन हैं Uh, कुछ जो लोग ऑलरेडी क्वालिफाइड हैं जो जो ऑलरेडी वेल्डर या पैनल बीटर या इस किसी भी ट्रेड में काम कर रहे हैं एक ऑप्शन तो उनके लिए है बहुत ज़रूरी है कि वो एलिजिबिलिटी सही असेसमेंट कराएं कि uh, क्या वो ग्रीन लिस्ट की रिक्वायरमेंट मीट कर करते हैं क्या सैलरी रेन्यूम्रेशन मीट करते हैं क्योंकि डेफिनेटली सैलरी रिक्वायरमेंट थोड़ी हाई है uh, और दूसरा उन लोगों के लिए जो किसी और रोल में काम कर रहे हैं या वो ओपन वर्क वीज़ा पे हैं या वो चाहते हैं इस यू uh, नो you know, इस ऑक्यूपेशन में आना तो डेफिनेटली उनके लिए भी ऑप्शन है बिकॉज वेल्डिंग के कोर्सेज़ हैं जो आप ऑन on, शोर कर सकते हैं uh, चाहे वो स्टूडेंट वीज़ा पे चेंज करके करें या वो अगर आप जॉब में काम कर रहे हैं तो आप वी लगा के करें या वर्क आप वर्क या फिर वर्क की रिक्वायरमेंट है तो आप वैसे ही करें ये शॉर्ट कोर्सेज़ रहते हैं लेवल uh, थ्री और लेवल फोर के चार से छः महीने से आठ महीने डिपेंडिंग अपॉन कितना स्किल सेट है तो काफ़ी क्लाइंट्स हमारे को इसके लिए भी अप्रोच कर रहे हैं और डेफिनेटली ऑप्शन है आइल्स के रिक्वायरमेंट में बोलो तो 5.5 पॉइंट मिनिमम रिक्वायरमेंट है और फीस uh, तो कंफर्म नहीं कर पाऊंगी लेकिन हाँ डेफिनेटली नॉर्मल मास्टर्स या बैचलर्स से काफ़ी uh, कम फीस रहती है क्योंकि ये शॉर्टर प्रोग्राम है शॉर्टर ड्यूरेशन के प्रोग्राम्स हैं जी ਸੋ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਟ੍ਰੇਡ ਕੋਰਸ ਬਾਰੇ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਣੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਬੰਨਾ رائے ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸੋ ਬੰਨਾ ਜੀ ਸਮਾਂ ਹੋਰ ਜਾਸਨੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਤੇ ਜੇਕਰ ਸਾਡੇ ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਮੈਂਟਸ ਹੋਰ ਆਂਦੇ ਆ ਕੋਈ ਕੁਐਸਚਨ ਆਂਦੇ ਆ ਤਾਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਅਗਲਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆਪਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਵਿਚਾਰ ਚਰਚਾ ਆਪਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਾਂਗੇ ਤੁਸੀਂ ਸਟੂਡੀਓ ਆਏ ਸਾਨੂੰ ਸਮਾਂ ਦਿੱਤਾ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਸੋ ਸ੍ਰੀ ਕਾਜਾ ਥੈਂਕ ਯੂ ਬਦਨਾ ਜੀ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਅਕਸਰ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੇ ਕੋਈ ਮਿਲਦੇ ਆ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਹੁੰਦੀ ਆ ਕਿ ਜੀ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੋਰਸ ਜਿਹਦੇ ਚ ਫੀਸ ਵੀ ਘੱਟ ਹੋਵੇ ਬੈਂਡ ਦੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਵੀ ਘੱਟ ਹੋਵੇ ਤੇ ਰੈਜ਼ਿਡੈਂਸੀ ਦਾ ਪਾਥਵੇ ਵੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਫਿਰ ਦਿਮਾਗ ਚ ਇੱਕੇ ਚੀਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਕਿ ਯਾਰ ਕੋਈ ਟ੍ਰੇਡ ਕੋਰਸ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਚੱਲ ਜੋ बीते दिन ट्रेड कोर्स की एक वीडियो भी पाई थी काफ़ी मेरे ख्याल वायरल भी हो हुई है तो, तो जानना चाहूँगा हम क्रेडिट इम्प्लॉयर वर्क विजे वाले जी ट्रेडिंग कोर्स पास जाना चाहते हूँ की कहोंगे हाँ जी बहुत इंटरेस्ट आ रहा है और हमारे पास बहुत क्लाइंट्स मिल रहे हैं देखने के लिए कि कैसे पाथवे में आएँ कुछ कोर्सेस जो अभी रिसेंटली ग्रीन लिस्ट में एड हुए जैसे कि पैनल बीट वेल्ड तो काफ़ी लोग सोचते हैं कि हम उस पाथवे पर रेजिडेंस लें तो क्या करें सो डेफिनेटली ऑप्शन हैं Uh, कुछ जो लोग ऑलरेडी क्वालिफाइड हैं जो जो ऑलरेडी वेल्डर या पैनल बीटर या इस किसी भी ट्रेड में काम कर रहे हैं एक ऑप्शन तो उनके लिए है बहुत ज़रूरी है कि वो एलिजिबिलिटी सही असेसमेंट कराएं कि uh, क्या वो ग्रीन लिस्ट की रिक्वायरमेंट मीट कर करते हैं क्या सैलरी रेन्यूम्रेशन मीट करते हैं क्योंकि डेफिनेटली सैलरी रिक्वायरमेंट थोड़ी हाई है uh, और दूसरा उन लोगों के लिए जो किसी और रोल में काम कर रहे हैं या वो ओपन वर्क वीज़ा पे हैं या वो चाहते हैं इस यू नो इस ऑक्यूपेशन में आना तो डेफिनेटली उनके लिए भी ऑप्शन है बिकॉज वेल्डिंग के कोर्सेज़ हैं जो आप ऑन on, शोर कर सकते हैं चाहे वो स्टूडेंट वीज़ा पे चेंज करके करें या वो अगर आप जॉब में काम कर रहे हैं तो आप वी लगा के करें या आप वर्क या फिर वर्क की रिक्वायरमेंट है तो आप वैसे ही करें ये शॉर्ट कोर्सेज़ रहते हैं आ, लेवल थ्री और लेवल फोर के चार से छः महीने से आठ महीने डिपेंडिंग अपॉन कितना स्किल सेट है तो काफ़ी क्लाइंट्स हमारे को इसके लिए भी अप्रोच कर रहे हैं और डेफिनेटली ऑप्शन है आइल्स के रिक्वायरमेंट में बोलो तो 5.5 पॉइंट मिनिमम रिक्वायरमेंट है और फीस uh, तो कंफर्म नहीं कर पाऊंगी लेकिन हाँ डेफिनेटली नॉर्मल मास्टर्स या बैचलर्स से काफ़ी uh, कम फीस रहती है क्योंकि ये शॉर्टर प्रोग्राम है शॉर्टर ड्यूरेशन के प्रोग्राम्स हैं जी ਸੋ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਟ੍ਰੇਡ ਕੋਰਸ ਬਾਰੇ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਣੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਬੰਨਾ رائے ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸੋ ਬੰਨਾ ਜੀ ਸਮਾਂ ਹੋਰ ਜਾਸਨੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਤੇ ਜੇਕਰ ਸਾਡੇ ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਮੈਂਟਸ ਹੋਰ ਆਂਦੇ ਆ ਕੋਈ ਕੁਐਸਚਨ ਆਂਦੇ ਆ ਤਾਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਅਗਲਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆਪਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਵਿਚਾਰ ਚਰਚਾ ਆਪਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਾਂਗੇ ਤੁਸੀਂ ਸਟੂਡੀਓ ਆਏ ਸਾਨੂੰ ਸਮਾਂ ਦਿੱਤਾ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ